हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो गाइस, अगर मोबाइल के सिस्टम सेटिंग्स या मोबाइल में अगर प्रॉब्लम है, आवाज़ स्लो आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, तो आप उसे सही कर सकते हैं। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद सबसे नीचे आ जाना है। तो सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग नाम से, जो कि सभी फ़ोन में होता है। अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो मैं अभी आपको एक और तरीका बताऊंगा। तो यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में सिस्टम सेटिंग या एडिशनल सेटिंग होगा, वैसे गाइस तो ये वाला जो सेटिंग है वो सभी मोबाइल में रहता है। तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आ जाना है और सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का। इस पर क्लिक करना है। फिर आपको सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा रीसेट फ़ोन का या रीसेट का। इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर ध्यान देना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली। तो गाइस इसी बात को ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पर लिखा है रीसेट ऑल सेटिंग्स। आपके भी फ़ोन पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर इसके नीचे लिखा है रीसेट ऑल सेटिंग इंक्लूडिंग नेटवर्क सेटिंग। आपके जो मोबाइल की सेटिंग है, पूरी सेटिंग वो रीसेट हो जाएगी, नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगी। कुछ भी डिलीट नहीं होगा, फ़ोटो वीडियो नंबर डॉक्यूमेंट सब आपका जो रहेगा आपके फ़ोन में सेव रहेगा। केवल आपकी सेटिंग रीसेट हो जाएगी। इस पर क्लिक करना है, अपना पैटर्न या पासवर्ड डाल देना है, जो भी अगर पासवर्ड लगाएं लॉक स्क्रीन का। फिर आपको ओके या रीसेट पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद बैक आते हैं। अब देखिए जैसे कि मैंने बताया, अगर सिस्टम सेटिंग या एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन नहीं मिलेगा आपके फ़ोन में, तो फिर आप क्या करना, मोबाइल के सेटिंग में आना और सबसे ऊपर सर्च बार में क्लिक करके रीसेट लिखना। तो मैं यहाँ पर रीसेट लिखता हूँ, स्पेलिंग बस सही होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिल जाएगा। आप नीचे ऊपर थोड़ा चेक कर लेना, आपके फ़ोन में मिल जाएगा ऑप्शन रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली। इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ रीसेट ऑल सेटिंग या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर होम स्क्रीन पे आना है। अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करना है, 10 सेकंड बाद स्विच ऑन करना है। आपके फ़ोन में जो आवाज़ वाली प्रॉब्लम है सही हो जाएगी और इस तरीके से सही कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।